एक बात कहना भूल गई थी तुमसे, तुम्हारा इस घर में क्या रिश्ता था क्या है इस बात की परवाह नहीं है मुझे, किसी को भी नहीं है। तुम्हारा यहाँ क्या मुकाम था ये हर कोई भूल चुका है और अपनी इज्जत को खुद ही नीलाम किया तुमने, इसलिए एक बात कभी मत भूलना, इस घर में मैं अपनी खुशी से नहीं हूं, मुझे यहाँ लाया गया मेरी हिफाजत के लिए, मेरे बच्चे की हिफाजत के लिए। बहुत धड़ल्ले से कहा था ना तुमने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस में, इसी तरह हर इंसान इंसान कहलाने के लायक नहीं होता जैसे कि तुम। खुदा ने जो कुछ तुम्हें दिया था उसे अमानत समझ के रखते ना तो आज इस हाल में नहीं होते। वक्त बहुत बेरहम होता है सिकंदर, ये किसी का नहीं होता। जब रिश्तों का लिहाज नहीं कर सकते तो छोड़ दो उन्हें, छोड़ दो उनका पीछा। जब नहीं पता कि माँ बाप बहन भाई क्या होते हैं तो मत डालो बार बार इस आग में हाथ, चल के भस्म हो जाओगे। पूरी हो गई तुम्हारी बकवास? रीज अपने अल्फाज संभाल के रखना, तुम्हारी औकात से ज्यादा मेहरबान हो गया था मैं तुम पे, भूल गया था कि तुम हो क्या। औकात तो कल सुबह से तुम्हारी भी टीवी पर दिखाई जा रही है, उस बारे में क्या ख्याल है? अंदर कोई नहीं है, सब जा चुके हैं, अब यहाँ कोई भी नहीं है। बेहतर होगा कि आप भी अपना सामान ले लें, मैं और सामान पैक करा चुका हूँ। सर हम सिर्फ वही कर रहे हैं जो हमें ऑर्डर दिया गया है। एक बात कहना भूल गई थी तुमसे, तुम्हारा इस घर में क्या रिश्ता था क्या है इस बात की परवाह नहीं है मुझे, किसी को भी नहीं है। तुम्हारा यहाँ क्या मुकाम था ये हर कोई भूल चुका है और अपनी इज्जत को खुद ही नीलाम किया तुमने, इसलिए एक बात कभी मत भूलना, मैं इस घर में अपनी खुशी से नहीं हूँ, मुझे यहाँ लाया गया है मेरी हिफाजत के लिए, मेरे बच्चे की हिफाजत के लिए। बहुत धड़ल्ले से कहा था ना तुमने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि हर औरत औरत कहलाने के लायक नहीं होती, इसी तरह हर इंसान इंसान कहलाने के लायक नहीं होता जैसे कि तुम। खुदा ने जो कुछ तुम्हें दिया था उसे अमानत समझ के रखते ना तो आज इस हाल में नहीं होते। वक्त बहुत बेरहम होता है सिकंदर, ये किसी का नहीं होता। जब रिश्तों का लिहाज नहीं कर सकते तो छोड़ दो उन्हें, छोड़ दो उनका पीछा। जब नहीं पता कि माँ बाप बहन भाई क्या होते हैं तो मत डालो बार बार इस आग में हाथ, चल के भस्म हो जाओगे। हर मसले का हल किसी की जान लेने में नहीं होता, काश तुम पैदा होने से पहले ही मर जाते। तुम्हारा पैदा होना ही इंसानियत के नाम पर एक गाली है। बस, enough।